अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं मार समीउल्लाह क्लासरा मैं ई टाइम लइए ही शॉप से मौजूद हाँ सही इत्था परिंदियां दी शॉप है माशाल्लाह बहुत वड्डी शॉप है ते सुलेमान भाई बैठे सुलेमान भाई क्या हाल है जी अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान आप सुनाए आप ठीक है जनाब जी जी सुलेमान भाई अल्लाह का शुक्र है अच्छा ये दसे तो सुलेमान भी तो शौक की में थे सही बस भाईजान है शौक तो नहीं बस बिजनेस पहले रखे हैं घर जी में जी जी थोड़े बहुत बाकी में बस खोले शौक ठीक है बिजनेस का बाकी जड़े माशाल्लाह बहुत वैरायटी पे साढ़े को देखो बहुत वैरायटी है माशाल्लाह हर किस्म परिंदा मिले हुए साढ़े को हर किस्म पिंजरा मिले हुए साढ़े को बहुत से रेट से देने होने हैं अल्हम्दुलिल्लाह हर किस्म दाना होने साढ़े को हर किस्म बर्ड दी ना एक्सेसरीज मिले हुए साढ़े को ई टाइम केड़ी शय है ये टाइम भाईजान साढ़े को पहाड़ी पैन गैर मुल्की वैरायटी पैन येलो रिंग नेक भी है ठीक है अपना फिंचिज पैन लव बर्ड पैन बहुत वैरायटियाँ पैन साढ़े को हर वैरायटी पई अलहमदुलिल्लाह अच्छा ज़बरदस्त भाईजान अच्छा ये दसे सो लइए दे भी शौकीन हजरात तो से भाईजान अल्हम्दुलिल्लाह लइए बहुत ज़्यादा शौक पैदा थी गया आवाम को बहुत ज़्यादा जड़े है ना लोग शौक करने पैन बहुत ज़्यादा सेटअप बनते पैन बड़े बड़े सेटअप बनते पैन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत वैरायटियाँ गिनते पैन मकसद लोग अल्लाह का शुक्र है आसान है मालिक का अच्छा इहदे नाल किवें सर बिजनेस लेवल ते किवें आंदा पे सारे ठीक आंदा पे ज़बरदस्त है ज़बरदस्त बहुत चंगा शौक है माशाल्लाह अच्छा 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 मेहरबानी सही सुलेमान भाई दी ज़बरदस्त इना एक सिस्टम बनाया हुआ है मेहरबानी सही शुक्रिया भाई जन ताबेदार जी हाँ सही अपने बालों का ख्याल रखो अल्लाह हाफिज़।